बसमिलीम महतरम नाज्रीन असलम आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और किसाब का वाकया वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह इज़्ज़त के जलीलुल कदर पैगम्बर थे आप आलाम को अल्ला इज़्ज़त ने अहम कलाम होने का शर्फ भी हासिल था एक मरतबा हज़रत मूसा आलाम जब कोह तौर पर अल्लाह इज़्ज़त से हम कलाम हुए तो इन्होंने अल्लाह तबारक व ताल से पूछा कि जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा तो अल्लाह रब्बुल रबुल्ज़त ने फरमाया कि फ़लाँ शहर का किसाब जन्नत में तुम्हारा हमसाया होगा हज़रत मूसा इस्लाम को ये सुनकर बड़ा तबसस हुआ कि वो किसाब आखिर ऐसा कौन सा अमल करता है जिससे इस किसाब को इतना बड़ा रुतबा हासिल हुआ हज़रत मूसा इस्लाम इस शहर की जानब गए और वहाँ कसाब को तलाश किया और खामोशी से देखते रहे आखिर इसका ऐसा कौन सा अमल है जिस पर अल्लाह ने इसे इतना अजीम मर्तबा अता फरमाया दिन भर इस कसाब ने मामूल के मुताबिक गोश्त फ़रोत किया लेकिन एक गोश्त का टुकड़ा अलग रखा फिर इस टुकड़े को थैले में डालकर घर की जानब चला हज़रत मूसा इस्लाम भी इसके पीछे पीछे इसके घर तक गए फिर हजरत मूसा इस्लाम ने इस किसाब से इसका मेहमान बनने की गुजारिश की जो इसने बेखुशी कबूल कर ली हजरत मूसी इस्लाम इसके साथ इसके घर के अंदर तशरीफ ले गए तो इस शख्स ने लाए हुए गोश्त को अच्छी तरह पकाया और फिर चंद बोटियों को अपने दांतों से चबा कर नरम किया फिर घर के अंदरूनी हिस्से में चारपाई पर लेटी एक बूढ़ी खतून को उठाया इसे प्यार से खाना खिलाया और इसका बिस्तर वगैरह सीधा किया फिर इस बूढ़ी खतून ने इस खिसाब के कान में कुछ कहा जिस पर वो मुस्करा दिया किसाब ने इस औरत को बिस्तर पर लिटाया और ख़ुद कमरे से बाहर आ गया फिर इसने हज़रत मूसा आलाम को खाना खिलाया खाना खिलाने के बाद हजरत मूसा आलाम ने इससे दरियाफ्त किया कि बिस्तर पर लेटी हुई खतून कौन है और इसने तुम्हारे कान में क्या कहा था जिस पर इस किसाब ने बताया कि वो मेरी वालदा हैं वो बेहद सादा औरत है मैं जब भी इनकी खिदमत करता हूँ और इनको खाना खिलाता हूँ तो वो मुझे यही दुआ देती हैं कि ए अल्लाह मेरे बेटे को जन्नत में मूसा का हमसाया बनाना जिस पर मैं मुस्करा देता हूँ कि कहाँ मैं एक मामूली सा कसाब और कहाँ अल्लाह इज़्ज़त के बरगजीदा नबी इस पर हज़रत मूसा इस्लाम ने फरमाया कि मैं ही मूसा हूँ और मुझे अल्लाह ने बताया है कि तू जन्नत में मेरा हमसाया होगा यही सुनकर मैं तुम्हारी ज्यारत के लिए आया हूँ अल्लाह इज़्ज़त से दुआ है कि हमें भी अपने वालदेन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए और इनकी दुआएँ हमारे हक में कबूल फरमाए आमीन या आलमीन ये है आज की हमारी वीडियो हमारा चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि नए आने वाली वीडियो आप तक जरूर पहुंचे अल्लाह हाफिज़